खर्राटा शेर और जागती चिड़िया। घने जंगल में रहता था एक शेर। नाम था उसका खर्राटा शेर। उसे इतनी जोर से नींद आती कि पूरा जंगल उसकी खर्राटों से गूंज जाता। जंगल के जानवर रात भर परेशान रहते, लेकिन एक नन्ही सी चिड़िया हमेशा जागती रहती। एक रात शेर गहरी नींद में था, तभी शिकारी जंगल में आ गए। सब जानवर डर गए, पर जागती चिड़िया ने हिम्मत दिखाई। वो उड़ती हुई गई और जोर जोर से शेर के कान में चहचहाने लगी। शेर की नींद टूटी, वो दहाड़ा और शिकारी भाग खड़े हुए। सुबह होते ही शेर ने चिड़िया को धन्यवाद दिया और बोला, आज समझ आया, ताकत से ज्यादा जरूरी है जागते रहना। सीख, छोटी समझदारी बड़ी ताकत को भी बचा सकती है।